भाई वीर सिंह जी एक बड़ी प्यारी वार्ता लिखते समाधियां लायो ते कीर्तन ऐसी बंदगी है मैं बेनती कर दे मां जिन्हें तुसी बैठे हो करन वाले सुनन वाले जुड़ जान ते कीर्तन बंदगी गुरु नू प्रगट कर देती है ताई आपां कीर्तन नू प्रधान बंदगी कहते हैं। गुरु दे दर्शन कीर्तन विचों हो सकते ने पर करन वाले ते सुनन वाले भी जुड़े हुए होण जुड़ जाए गुरु रामदास जी दे दर्शन करो कीर्तन विचों। गुरु रामदास जी दे समय अमृतसर दे विच एक बहुत गरीब परिवार रहता है। किन्नी क गरीबी मां ते पुत्र कखां दी झुकी च रहिंदे ने सवेरे खा लैंदे ने ते शाम दी चिंता लगी रहिंदी है। मां बुढ़ी है मां मजदूरी करदी तां घर दा गुजारा चलदा है। एक दिन मां अपने छोटे जे पुत्र नूं की कहिंदी कहिंदी पुत्र मेरे को लोगों का भार नहीं चुकया जाता तू कोई काम कर रहा है। वो कह मैं कि काम करा मैनू तो इन्ना ही पता है तू थैले किताबा पा दें तो मैं चुक के विद्यालय चला जाता की करांगा। मां कहती पुत्र मैं तेनू छोले अवाड़ दिया करांगी ते तू टोकरी विच पा के बेच आया करी ओ जाने रोटी जोगा ते करेगा। संगत जी अज मां ने पहले दिन छोले अवाले ते टोकरी विच पा के ना छोटे जे बच्चे दे सिर ते रखती टोकरी कहिंदी जा बेच के आ। वो कहिंदा मां किहड़े बाजार विच जावां किहड़ी गड़ी किहड़े चौंक विच खलोवां जा के। मां सियाणी सी जे गलियां च आवाजा मारदा रहा सारी जिंदगी छोले वेचदे इहदी लंघ जाणी है। जे गरीबी कट सकदा ते गुरु कट सकदा है। मां की कहती कहती पुत्र तू श्री दरबार साहब दे सामने जाके शाबी लाया गया भैणा नूं बेनती बनायो एकाग्रता सुनियो मन करके। कहिंदी इंज कर तू श्री दरबार साहब दे सामने जाके शाबी लाया कर इक तां उत्थे संगत बहुत आउंदी है गुरु रामदास जी दे दर्शन करन तेरियां घुंगड़ियां बहुत बिकण गईयां ते पुत्र किते आंदियां जांदियां गुरु दी तेरे ते नजर पै गई तेरा लोक परलोक छौर जाएगा। छोटा जिहा बच्चा श्री दरबार साहब के सामने भुंजे बोरी बछांदा है अगे टोकरी रख लैंदा ते आवाजा मारदा है छोले लै लो सतसंगी हो। एक दिन गुरु रामदास महाराज अमृत सरोवर तो बाहर नूं आ रहे ने भावना दी अख नाल दर्शन करो रस लो कीर्तन दा ते एक तोतली जी आवाज कन्नां विच पै रही छोले लै लो ये कौन है। जदों चार कदम अगां पुट के वेख्या ओ सामने एक गरीबड़ा जिहा बच्चा फटे मैले गल विच कपड़े
ਭੁੱਜੇ ਬੈਠਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹੈ, ਛੋਲੇ ਲੈ ਲਓ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ, ਨਾਲੇ ਮਹਾਰਾਜ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਖੜੇ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਈ ਵਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੱਲ ਕੁਝ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਕੁਝ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਯਾਦ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਗਰੀਬ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ? ਹਾਂ ਪਿਆਰਿਓ, ਬਚਪਨ ਦੀ ਉਮਰ, ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਸਮਾਂ, ਸਿਰ ਤੋਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਛਾਇਆ ਉੱਠ ਗਿਆ। 7 ਸਾਲ ਦੀ ਤੇ ਉਮਰ ਸੀ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਂਭਿਆ ਕੋਈ ਨਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਵੀ ਤਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਛੋਲੇ ਵੇਚਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਅੱਜ ਇੰਜ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਹੀ ਪੁੱਜੇ ਬੈਠਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਵੀ ਕਦੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਖੜੇ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਲੂਣ ਘੱਟ ਏ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਕਿਹਦਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਏ? ਕੋਈ ਇੰਜ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਧੱਕ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੂੰ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਛੋਲੇ ਵੇਚਦਾ ਸੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਖੜੇ। ਸੋਚਦੇ ਸੋਚਦੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ, ਕਿਉਂ ਬਈ? ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਵੰਡੇ? ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਆ ਗਏ, ਝੱਟ ਦੇਣੀ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਗਿਆ, ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ। ਦਾਤਾ ਜੀ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਹੰਝੂ ਵੀ ਭਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿਤੇ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਵੀ ਹੋ ਗਏ, ਤੇਰਾ ਲੋਕ ਪਰਲੋਕ ਸੌਰ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਵੱਟ ਲੈਂਦਾ ਹੈ? ਹੁਣ ਗਰੀਬਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਗੋਲਕ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਜਿਸ ਬੋਰੀ ਤੇ ਬੈਠਣਾ ਉਹਦੇ ਹੀ ਥੱਲੇ ਪੈਸੇ ਰੱਖੀ ਜਾਣੇ। ਝੱਟ ਦੇਣੀ ਨੀਵਾਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੋਰੀ ਦੇ ਥੱਲਿਓਂ ਕੱਢੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ, ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਤਲੀ ਤੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ। ਚੁੱਕੀ ਟੋਕਰੀ ਤੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਬੋਰੀ ਤੇ ਘਰ ਨੂੰ ਮੁੜ ਗਈ। ਇਧਰੋਂ ਮਾਂ ਕੁੜੀਕਦੀ ਹੈ, ਹੁਣੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਆਏਗਾ ਤੇ ਕੁਝ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ। ਸਤਸੰਗੀ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਮਹੀਨੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਆ ਜਾਣਾ, ਅੱਜ ਖਾਧਾ ਕੱਲ ਦੀ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਭਰ ਕਮਾਇਆ ਏ ਉਹੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਹੈ। ਘਰ ਆਇਆ, ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਪੁੱਤਰ ਲਿਆ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਵੰਡੇ ਨੇ? ਦੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਡਾਂਟੇਗੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਪੁੱਤਰ ਅੱਜ ਬਟਕ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਡਰਦਾ ਡਰਦਾ ਦੱਸਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਂ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਬੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਏ ਸਨ। ਪੁੱਤਰ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਬੀ ਤੇ? ਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਏਡੇ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਹੱਟ ਤੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਬੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਏ ਸਨ?
मां अज दी बटक भी लै गए। मां ने बच्चे नू कुट के छाती नाल लाया, कहिंदी पुत्र तू चंगा कीता। ज्यों जिहा रुखा मिस्सा सी खा के गुजारा कर लिया। दूजे दिन फिर मां ने टोकरी तैयार कर दित्ती, उन्हें सारा दिन बेचे छोले, ते शाम नू महाराज फिर आ गए। अज दी बटक फिर लै गए, फिर खाली हाथ कर कहिंदा मां अज दी बटक भी महाराज लै गए। साखीकार इंज लिखदा है, कहिंदा अज दे घर विच इन्ना भी आटा नहीं भी दो फुलके बन जाण। गरीबी आ जावे फिर नहीं कोई उधार देंदा, इन्हें कित्थों दे देने। मां अंदर जांदी है, पानी का कटोरा भर लियांदी है, की कहिंदी? कहिंदी पुत्र ना प्रशादा मिले पानी रज के पी लईदा। जिन्हां ने तुहाडे चों गरीबी वेखी उन्हां नूं इन्हां गल्लां दा पता है। गरीबां दे दिन इस तरह भी लगदे ने। वो कहिंदी ना प्रशादा मिले पानी पी लईदा रज के। अज मां ते पुत्र पेट तो भुखे ने, पर गुरु रामदास जी दे प्यार च भुखे ने। तीजे दिन थोड़े जे छोले बचे सन, मां ने अबाल के टोकरी विच पा के ते सिर ते रख दित्ती टोकरी। जदों टुरन लगा ए मां की समझाउंदी, कहिंदी पुत्र भावना विच कोई तरेड़ ना आउण दे, कोई शरदा च ना फर्क आण दे। पुत्र ओ ते आप दाता ए, दस उस दाते नूं साडे गरीबां दे टकियां दी कीड़ी लोड़ पई है। उन्हें साडे गरीबां दे टके की करदे ने? ओ ते आप दाता है। ये भी ना सोचे भी मां कोल मुक गया ए कुछ, छोले भी मुक गए ने ना, ते पैसे भी है नहीं घर विच। ये ना सोची कि मां कोल पैसे भी मुक गए ने, छोले भी मुक गए ने, पुत्र कुछ भी नहीं मुकया। तू भावना बना के रखी, मैनू इंज लगदा अपनी गरीबी मुकण वाली है, अपनी गरीबी मुकण वाली है। की है साढ़े कोल? आ दो मुठ छोलिया दी, कुछ भी नहीं। अज दी बटक भी महाराज जी नूं दे दे। उन्हें सारा दिन घुंगड़ियां बेचियां सी, पर अज महाराज आए नहीं। मां मेरी कहिंदी सी दे आई, फिर ते उन्हें मोढ़े ते बोरी रखी, हाथ विच चुकी टोकरी ते परिक्रमा च चला गया। दुख भंजनी मेरी दे नाल परले पासे थड़ा है। अज महाराज इत्थे को बैठे सन। छोटा जिहा बच्चा कईयां नूं परे करदा है, ते भीड़ चो अगां लंघदा होया जाके महाराज जी नूं मत्था टेक के मूहरे बह जांदा है। महाराज आए क्यों नहीं आए तुसीं? महाराज ते डांटण लग पए, अगो किन्ने पैसे वड्डे ने? उन्हें बोझे चो वड्डे पैसे महाराज इन्ने ने, तेनू छाबी नहीं लाउणी आउंदी? कल होर घट, अज होर घट, नहीं तेनू काम करना आउंदा। वो कहिंदा दादा जी पहले दिन दे पैसे भी तुसां लै लए, ते दूजे दिन दे भी तुसीं लै लए, हुण कल तो तां मैं आउणा भी नहीं, आउणा ही नहीं मैं कल तो। क्यों? ना साडे कोल पैसे ने, ते ना साडे कोल छोले ने।
मैं आया ही नहीं घर। महाराज आना नहीं मैं घर, एक छोटा जिहा बच्चा। कई बार बच्चे भी ऐसिया गल्लां करदे ना, तुसीं घुट के शादी नाल ला दिंदे। महाराज जी ना मत्था टेक के ते उठ के चला ते टुरदा टुरदा एक बोल कहिंदा है। उन्हां बोलां ने महाराज जी नूं बोलिया की कहिंदा, टोकरी चुक ली उन्हें, बोरी रख ली मोढ़े ते, कहिंदा दातिया दिल बड़ा करदा ए तैनू बद तो बद पैसे वट के देवा, वो गरीबी अगे मेरा जोर ही नहीं जानता, दिल बड़ा करदा तैनू पैसे बद के देवा पर गरीबी अगे नहीं मेरा जोर चलता। महाराज कहते नहीं ओए तू बहुत अमीर है, तू तो बहुत अमीर है। नहीं महाराज मैं गरीब हाँ तू अमीर है। महाराज जी जो जो तीन चार बार इस तरह आख्या ना, फिर ना वो को रहा ना गया, उन्हें नेत्र भर लिया। महाराज तीन दिन तो मां भी भुखी बैठी है, पाण नू कपड़े नहीं ते खाण नू रोटी नहीं। अमीर कोई इदां दे हुंदे ने? इस तरह दे थोड़ी हुंदे आ। फिर जेड़ी असीस महाराज जी ने दिती ना, वो बोल महाराज जी दे साखीकारां ने संभाल के रखे। सतगुरु आसन तो उठ के उहदे सिर ते हाथ रखदे, कहिंदे सोमा शाह शाह दा शाह बेपरवाह, ओए तू एडा वड्डा शाह होएगा, दुनिया दे वड्डे वड्डे शाह तेरे अगे झुकिया करनगे। सतसंगी गुरु रामदास बचन कर देण ते दिन ना फिर जाण, ओदी छोलियां दी टोकरी नूं ऐसे भाग लगन लग पए, अज होर कल होर, एक दिन ऐसा आ गया अमृतसर दा सब तो अमीर बंदा। अज जदों बाजार विच ही लंघदा ना, जेड़े लोग ओनू शाबी लैके अपनी दुकान दे अगे नहीं सी खलोण दिंदे, जदों बाजार विच ही लंघदा वो उठ के खलो जांदे वी अमीर बंदा है। उठ के खलो जांदे शाह जी आ रहे ने, लोग ओनू शाह जी कहण लग पए। जदों तुसीं इतिहास दे पन्ने फोलोगे ना, उहदे उपर भी शाह जी लिखिया होया। अज भी उन्होंने परिवार के मैंबर जिहड़े शहरां विच बसदे होणगे जरूर तुहानूं किते ना किते मिलदे होणगे, दस रहिआं नूं कीर्तन दा सदका मिलदे रहिंदे। इस तरह ही अमरीका विच दस रहे कीर्तन सुना रहे सन ते बैठे सन उन्हां दे मैंबर, कहिंदे भाई साहिब जी असीं उन्हां दे परिवार विचों हां, लोकी सानूं अज भी शाह जी करके बुलाउंदे ने। अज भी कदी ऐसा हो सकता है कि रस्ते विच बह के छोले वेचण वाला बंदा इन्ना अमीर हो जाए भी वह अमीरी कई पुस्तां तक मुके ना, हो तो नहीं सकता। जे गुरु नदर कर देवे वह रस्ते विच फड़ी लाण वाला भी इन्ना अमीर हो सकता है, वह अमीरी कई पुस्तां तक ना हो।